तो आज मैं रिपेयर करने वाला हूँ एक ब्लूटूथ स्पीकर। तो यहाँ पे ये बैटरी है जो इसकी ख़राब हो चुकी थी और मेरे पास ये बैटरी थी 3.7 वोल्ट 6000 mAh की। तो हम इसे रिपेयर करेंगे। मैंने यहाँ पे इसको पावर दिया और चेक करते हैं चालू होता है कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने चेक किया तो ये चालू हुआ और जहाँ तक इसका कुछ वायर कट चुका है। तो मैंने देखा यहाँ पे इसका स्पीकर का वायर ये निकल गया है। तो मैं इसे भी लगाऊंगा और ये वायर है इसका दोनों